फ्रेंड जय गोपाल जय गोमाता मो बैकग्राउंड रे सब बड़े भोला ही आसो स्टार्ट जो करी कहीं मत भोला सांगे टे टाइम स्पेंड करा भल लगुच आपण मानक केमती लगुच आपण मैंने भोलार ऊपर कमेंट करूँ। तो भोला हूँ गोटे गिर ब्रीड बुल जोटा कि टे खाଇବା पीवा टे कम थी से हेल्थ एमती अच्छी बाहर को तो से जमारू जाऊनी छाड़े तो घरे बस घरे टे मिल्क आमर कैपेसिटी कमी जाइए तो बहुत सारा गाई बाछुरी तो से समस्त देखला को भोलार भाग्य टे खराब अच्छे मे भी आपण मान सपोर्ट रे यूट्यूब चैनल आहरी आगू को बढ़ू ताफल भोलार भी हेल्थ आहरी बढ़िया बढ़ी हो। तो चलते भोलार आशीर्वाद नहीं कि आज वीडियो बनैबा। तो आज वीडियो रे किछिटा सेलर मते पठेइचंती जो गाई से माने बिकिया चाहते तो आपण मैंने बहुत सारा अलग अलग डिस्ट्रिक्ट रे देखिथिबे किंतु आज आपण को ढेंकानाल आम राजकनिका रे ही गाई आपणकर सेल हम जोटा कि आपण मैंने किनी पारिबे। तो आपण मैंने वीडियो टी को पूरा देखंतु को गाई सेल होजी से सब जिनस मु वीडियो रे शेयर करी। आपण मैंने वीडियो को सब्सक्राइब करंतु फुल देखंतु आ बेल आइकन दबाई दियंतु। ये देखुं मीरा गर्भ अलरेडी 4 मंथ हो सारा आ भोला ये आमर भोले बाबा भोले बाबा सी टे मुंड हलाऊँ कहीं सी रागी जाइए आज सी टे मारणा अच्छी माने मारणा माने खंज मारणा पाख गले टे मुंड हल्ई दब किंतु सबुतिक गाई भल अच्छा बाछुरी भी जहाँ भी ये होती से माने भी बहुत भल आसुँच किंतु सब अंडर आसी जाऊँच प्राय आपण मैंने देखिथे जो जब गवर्नमेंट सर्टेड सीमेंट स्टार्ट करदेला कि माई बाछुरी रेट बढ़ईदेला से जो भी सब सीमेंट दौरान LI थ्रो रे सबुतिक अंडरा हम कहीं सब बाछी बुछिकी दिहे। तो आपण मैंने कमेंट करंतु कि आपण एरिया रे केमती माने अंडरा बाछुरी हो कि माई बाछुरी हो। फर्स्ट वीडियो जोटे कि गोटे जर्सी ब्रीडर जे कि फर्स्ट लैक्टेशन देखिपार्चंती। तो फर्स्ट लैक्टेशन जर्सी ब्रीड गाई से बिकिया चाहते जहाँ घर हूँ ढेंकानाल से एड्रेस भी देते एड्रेस कहीदे किंतु जर्सी कंस्ट्रक्शन माने तार ऑर्डर क्वालिटी हरिका देखुं भल अच्छी कहीं फर्स्ट लैक्टेशन अच्छी कहीं बाछुरी जेहेतु एवं नुआ नुआ पकेब तो मिल्क कैपेसिटी में भी टी कम थी किंतु फ्यूचर को यार मिल्क कैपेसिटी बहुत भल हम किंतु आपण मैंने विजिट कला जानीपारे कि रियलिटी रे बाछुरी केमी अच्छी आ ब्रीड क्वालिटी सब जिनस देखिपारे किंतु बर्तमान वीडियो रे जहाँ देखा आपण मैंने वीडियो रे देखला परे आपण मैंने विजिट करंतु तांको संगे कांटेक्ट करंतु। तो से तांकर एड्रेस शेयर करचंती जे कि ढेंकानाल डिस्ट्रिक्ट रु भुवन लताबिल करके कुछ किसी जगह अच्छी तो आपण मैंने से तांको संगे कांटेक्ट कला परे जानीपारे कि आउरी डिटेल नहीं कि विजिट करि परिबे। तो से तांकर कांटेक्ट नंबर देचंती 7205331329 तो आंको संगे डायरेक्ट कांटेक्ट करंतु आ एक गाईटी को आपण माने नहीं पारिबे। तो गाईटी जदि पसंद आसी ताले आपण माने जल्दी जाइए गाईटी को नहीं आसतु कहीं गाई गर्भ अच्छी आ से प्राइस देइचंती 35,000 जोटा कि नॉन नेगोशिएबल से फिक्स प्राइस रखिंट 35,000। तो आपण मैंने जातु विजिट करंतु प्राइस तो जानिले 35 रु कम हेनी तो आपण मैंने विजिट कलापर संगे जब नेगोशिएट कर तार सेटा आपण को ऊपर डिपेंड करे तो आपण मैंने विजिट करंतु। सारा आप वीडियो देखुवे कि जो वीडियो रे शेयर कराऊँ कि आम डेयरी फार्मिंग रो बहुत सारा कमाऊँ किए भी शेयर कर 50% कमाऊँ। तो आपण मैंने कमेंट करूँ जो मैंने डेयरी फार्मिंग करी से माने केते परसेंटेज प्रॉफिट करचंती से माने जरूर कमेंट करूँ। एक्चुअल जिनस कौन हो कि ओडिशा एनवायरनमेंट आ ओडिशा रे एजुकेशन भल नाही से ओडिशा रे टिके डेयरी फार्मिंग सेक्टर रे प्रॉफिट कमेवा मुश्किल होची। तो आपण मैंने वीडियो को सब सब्सक्राइब करंतु मो वीडियो रे फॉलो करंतु ताकि जहाँ भी डेयरी फार्मिंग रे जो भी लॉसेस होची आ कौन कौन स्टेप नेले प्रॉफिट हम आ कौन पाई लॉसेस होची से सब जिनस मु धीरे धीरे आपन संगे शेयर करी। आपण मान को मो वीडियो भल लगी आपण माने मते सपोर्ट करंतु आ चैनल को आगु को फॉरवर्ड करंतु ताकि जे छोट चाषी से मान को भी हेल्प हो। तो आज सेकेंड वीडियो रे जो थे कि राजकनिका रो जने भाई से पठाई
तांकर गायटी बिकिबार अच्छी गायर एज भी बहुत हो गला 5 लैक्टेशन किंतु गायटी गर्भ अच्छी हिसाब से 16 लीटर से मिल्क कैपेसिटी तार मिल्क कैपेसिटी हिसाब से प्राइस भी रखी 16,000 टंका तो लीटर पिछा से 1000 रखी कहीं जेहेतु एजेड गाई जमती कि देखिपार गायर एज बहुत हो जाइए तो आपण मैंने किंतु गायटी को जदि घरे रखा चाहूँगी ताठू गोटे भल ब्रीड्र बाछुरी नवाक चाहूँगी ताहले आपण मैंने किनीपारे तो एड्रेस से जाकि विजिट करूँ गायटी पसंद आसले आपण मैंने किनिबे तो से तांकर एड्रेस देइचंती राजकनिका पूरा डिटेल देना किंतु कांटेक्ट नंबर देइचंती आपण मैंने कांटेक्ट करूँ जोटा कि नंबर देइचंती 9394350973 तो आपण तांकर संगे कांटेक्ट करूँ आउरी एड्रेस डिटेल नियंतु विजिट करूँ आ गायटी को किनी दिंतु कहीं रेट कम अच्छी आपन को रेट कम रे भल ब्रीड बाहर कर पारे। आज वीडियो आपन को केमती लागला तो आपण माने वीडियोटी को सब्सक्राइब करंतु और कमेंट करंतु वीडियो रे जो भी गाय सब देखैली आज तो आपण माने तांका संगे कांटेक्ट करिके तांका जगह को जाके एड्रेस रे विजिट करंतु और गाय की किनिबार अछि जदी सेठी जाके विजिट करी किनंतु ना कि मो वीडियो थ्रो रे आपण डायरेक्ट अंध भाबे किनंतुनी किंतु विजिट कला परे पूरा डिटेल जानिला परे आपण सेठी किनंतु आ नेगोशिएट करिवार अछि जदी प्राइस आपण नेगोशिएट करि परिबे।